हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाले हूँ एक बार फिर से टॉवल ड्राइंग का वीडियो। सो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, और अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आपको मेरे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। Unlimited. कर दिया गया। सो आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, और अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना। मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए डू टेक योर सेल्फ एंड बाय गाइस।